गाइस, तो कैसे हैं आप सब? आई होप ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो आज मेरे पास है ड्यूक 250, जिसके इंजन से बहुत बुरी साउंड आ रही है। और कैसी साउंड आ रही है वो मैं अभी आपको सुनाता हूँ। तो इसके इंजन से जो साउंड आ रही है वो भी अभी सुनाता हूँ मैं आपको। और आप उससे पहले गाड़ी चेक कर लो, नई गाड़ी है अभी, BS6 वाला मॉडल है ये। तो इसमें इंजन की नॉइस आ रही है, क्यों आ रही है तो वो भी बताऊंगा। और आपको मैं सारी चीजें दिखाऊंगा अभी। तो एक बार चलते हैं गाड़ी पे, मैं पहले आपको आवाज सुना देता हूँ, फिर मिलते हैं। गाइस, फाइनली आपने अभी वीडियो में देखा कि इसके इंजन से कैसी साउंड आ रही थी। तो इसका हमने इंजन उतार के अभी वापसी लगा दिया है। इंजन में जो काम था वो कर दिया है, और इंजन में क्या क्या काम करा है वो भी बता देता हूँ मैं। तो इंजन में हमने इसमें एक ही इसकी टाइमिंग चेन खराब थी, टाइमिंग चेन हमने बदली है इसकी। और एक ये फ्रंट स्पॉकेट खराब था, बिल्कुल दांत इसके घिस चुके हैं, ये बदला। और ये केमें इसकी कटी हुई थी, तो ये केमें बदली हमने, दोनों केमें कटी थी। एक इसका ऑयल फिल्टर बिल्कुल खराब हो रहा था, ये ऐसा हो रहा था, तो इसको बदला हमने। और इंजन ऑयल बिल्कुल खराब, इसमें काला ऑयल निकला, वो भी इतना थोड़ा सा ऑयल निकला है। तो ये सब चीजें हमने बदली हैं। तो बदलने के बाद इस गाड़ी में अब मैं आपको इसकी साउंड सुनाता हूँ एक बार, कि अब इसमें इंजन का काम करने के बाद कैसी साउंड आ रही है। तो मैंने इंजन का काम इसलिए आपको नहीं दिखाया क्योंकि और वीडियो में मैंने बहुत दिखा चुका हूँ। अगर आपको उसके बारे में कुछ पूछना होगा, टाइमिंग के या किसी भी चीज़ के, तो आप मुझे कमेंट कर देना, मैं आपको उस पर डिटेल वीडियो बना के दे दूंगा। तो एक बार मैंने इंजन का काम सारा कर दिया, अब इसका इंजन की मैं एक बार साउंड सुनाता हूँ आपको। तो एक बार इसकी चाबी ऑन कर लेते हैं गाड़ी की। और पहले अभी आपने इसकी आवाज़ सुनी और जैसी इसमें आवाज़ आ रही थी, और अब काम करने के बाद कैसी आवाज़ आ रही है वो भी आप सुन लो। तो एक बार स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं हम। ये देखो गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है, और साइलेंसर को कर देते हैं बंद। इसको बंद कर दिया साइलेंसर को, और अब गाड़ी की साउंड सुनो आप। मैंने बंद कर दिया इसको, और साउंड सुन लो इंजन की। तो आपने देखा जो इसमें पहले साउंड आ रही थी, मैंने अभी आपको वीडियो में सुनाई थी, तो वो साउंड बिल्कुल बंद हो चुकी है और गाड़ी बिल्कुल ओके हो चुकी है। अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसी नॉइस आ रही है तो जो आइटम मैंने बताए आप वो आइटम एक बार इंजन खुलवा के चेक करा लेना। तो उसी में प्रॉब्लम आती है, तभी ऐसी आवाज़ आती है। और अगर आपकी वीडियो अच्छी लगती है तो आप वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने भाई को सपोर्ट करना। थैंक यू सो मच।